मेरे चैनल पीजी कुकिंग 7 में आपका बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की इंटरेस्टिंग रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आज हम बना रहे हैं एक ऐसा इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक जो हमारी इम्यूनिटी को तो स्ट्रॉन्ग करेगा ही, साथ ही नॉर्मल कफ और कोल्ड में भी ये बहुत आराम देगा। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे 4 कप पानी। अब इसमें जब छोटे छोटे बबल्स आने शुरू होंगे तो ऐड करेंगे 1 चम्मच सौंफ, साथ ही ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ 1 चम्मच अदरक। यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं 3 क्लोव लौंग, साथ ही 1 इलायची हम ऐड करेंगे। 1 छोटा चौथाई चम्मच हम ऐड करेंगे दालचीनी पाउडर। 1 छोटा चौथाई चम्मच हम ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर। 4-5 तुलसी के पत्ते। सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अब यहाँ हम ऐड कर रहे हैं 1 बड़ा चम्मच गुड़। अब इसको हम 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से बॉईल कर लेंगे ताकि सभी चीज़ों का एक्सट्रैक्ट अच्छे से पानी में मिल जाए। तो ये हमारा आयुर्वेदिक हर्बल इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनकर तैयार है, जिसमें घर पर ही मिलने वाली सारी हर्बल चीज़ों का हमने इस्तेमाल किया है, जो बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारी हेल्थ के लिए। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं और बच्चों और बड़ों सबको पिलाएं और अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें।